तो रियर डोर में मैंने कर लिया इंस्टॉल मेरे पायनियर के स्पीकर्स चेंज के। और फ्रंट डोर में लगे हैं मेरे JBL के। मैंने पहले भी डाला था उनका वीडियो। इनका आपको एक बार साउंड सुना देता हूँ। अभी कोई सबवूफर नहीं लगा है गाड़ी में, देख लीजिए खाली है। ओके, तो साउंड रिस्पॉन्स इनका इतना तो खास नहीं है, तो मेरा तो यही कहना होगा कि आप इन्हें ना खरीदें। ये इसकी MRP 2200 के समथिंग है, और इस रेंज में तो शायद आपको बहुत अच्छे अच्छे स्पीकर मिल जाएंगे, तो इन्हें तो ना ही खरीदीजिएगा। जैसे 2200 तो MRP से लोकल मार्केट में आपको ये 1500 के आसपास मिल ही जाएंगे। 1500 से 2000 भी जा सकते हैं, कोई कोई मांग सकता है, बट इन स्पीकर पे मत जाएगा। सोनी JBL या पायनियर की ही इनसे जो ऊपर वाली रेंज है वो देखेगा, ये मत लीजिएगा। कोई खास साउंड नहीं है इनका। एक कार में जो भी अच्छा साउंड आपको सुनाई दे रहा होगा, ये जो फ्रंट डोर में लगे हैं JBL के स्पीकर्स, उनकी वजह से आ रहा है। ओके, नेक्स्ट इसमें मुझे लगाना है सोनी का सबवूफर। मेरे पास एक्स्ट्रा में ही पड़ा है फालतू में ही, तो सोच रहा हूँ लगा ही लेता हूँ। फिर नेक्स्ट वीडियो उसका अपलोड करता हूँ।